अस्सलाम वालेकुम जनाब यूट्यूब चैनल में तो मैं तोरा प्यारा भाई मोहम्मद जीशान कर लूँ तो आपको दिखाना पिया बिस्मिल्लाह गोड फार्म तो माशाल्लाह बकरियाँ वो भी तो आपको पत्ते में बकरियाँ तो दिखाना माशाल्लाह अच्छी अच्छी बकरियाँ दिखाना। अक्सर लोग मेरे को व्हाट्सअप पे आते पे सर जी साहब कोई गब्भण बकरी चाहिए गब्भण बकरी माशाल्लाह उन्हें प्यारे भाई वास्ते सारे प्यारे भाई वास्ते माशाल्लाह गब्भण बकरी आ चुकी है। 3 महीने की गब्बन बकरी है और जो है ना गोजरा वाली नस्ल की है। दांतों में 6 है और आपको दांत दिखाता हूँ। ये देखें दांतों में पूरी है बिल्कुल, इसके सींग देखें बिल्कुल पीछे और उसके अलावा इसका टोरा चेक करें माशाल्लाह माशाल्लाह। ये देखें बहुत प्यारी है और उसके अलावा माशाल्लाह आपको इसका हम हैवाना दिखा रहे हैं कि हैवाना कितनी अच्छा है। इधर दिखाना ये इसके जब ये बहुत बड़े थन है। ये देखें जब इसमें दूध होगा तो तब बढ़ जाएंगे, इतने में थन आ जाएंगे। तो ऊपर कर कैमरा। तो जब इसका दूध होगा, अभी तो ये गब्बन है, इसका दूध कन्फर्म कुछ भी नहीं है। और जब ये बच्चे दे देगी, पहले तो ये नस्ल हमारे से 3 बच्चे देती है, कभी 2 देती है कभी 3 देती है, वो तो कुदरत का निज़ाम है। उसके अलावा जो है ना जब ये बच्चे दे देगी तो इसका दूध होगा तकरीबन 2.5-3 लीटर। ये मेरी गारंटी है, गारंटी के साथ कह रहा हूँ। बाकी इसका टोरा चेक करें माशाल्लाह दोबारा। ये देखें बहुत प्यारी और खूबसूरत बकरी है, जो भाई ले जाएगा बस दुआ करता रहेगा। उसके अलावा आपको और गब्बन बकरियां दिखा रहा हूँ। ब्रेक लो। अस्सलाम वालेकुम जनाब यूट्यूब चैनल में तो मैं तोरा प्यारा भाई मोहम्मद जीशान कर लूँ तो आपको दिखाना पिया बिस्मिल्लाह गोड फार्म तो माशाल्लाह बकरियाँ वो भी तो आपको पत्ते में बकरियाँ तो दिखाना माशाल्लाह अच्छी अच्छी बकरियाँ दिखाना। अक्सर लोग मेरे को व्हाट्सअप पे आते पे सर जी साहब कोई गब्भण बकरी चाहिए गब्भण बकरी माशाल्लाह उन्हें प्यारे भाई वास्ते सारे प्यारे भाई वास्ते माशाल्लाह गब्भण बकरी आ चुकी है। 3 महीने की गब्बन बकरी है और जो है ना गोजरा वाली नस्ल की है। दांतों में 6 है और आपको दांत दिखाता हूँ। ये देखें दांतों में पूरी है बिल्कुल, इसके सींग देखें बिल्कुल पीछे और उसके अलावा इसका टोरा चेक करें माशाल्लाह माशाल्लाह। ये देखें बहुत प्यारी है और उसके अलावा माशाल्लाह आपको इसका हम हैवाना दिखा रहे हैं कि हैवाना कितनी अच्छा है। इधर दिखाना ये इसके जब ये बहुत बड़े थन है। ये देखें जब इसमें दूध होगा तो तब बढ़ जाएंगे, इतने में थन आ जाएंगे। तो ऊपर कर कैमरा। तो जब इसका दूध होगा, अभी तो ये